इतनी क्रीमी और टेस्टी कॉफ़ी घर पर कैसे बनाना है, चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले तो किसी कटोरी में 1 चम्मच कॉफ़ी लेंगे। अब इसमें 2 चम्मच चीनी डालेंगे, फिर इसमें 2 चम्मच गर्म पानी डालेंगे और इसे किसी चम्मच की हेल्प से मिक्स करते जाएंगे। मैं यहाँ पर कांटे वाला चम्मच यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो नॉर्मल चम्मच भी ले सकते हैं। तो जैसे जैसे इसे मिक्स करते जाएंगे इसका टेक्सचर बहुत क्रीमी होता जाएगा। ये थोड़ा सा टाइम टेकिंग है लेकिन कॉफ़ी तो टेस्टी ही बनेगी। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल क्रीमी हो गई है। अब हम इसके साथ फुल क्रीम मिल्क गर्म कर लेंगे। फिर किसी ग्लास में ये क्रीम वाली कॉफ़ी डाल करके इसके ऊपर से मिल्क डाल देंगे। अगर आप चाहें तो थोड़ी सी कॉफ़ी इस मिल्क के ऊपर से डाल सकते हैं। तो क्रीमी कॉफ़ी बिल्कुल रेडी है। तो आप भी एक बार इस तरह से कॉफ़ी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब।